Hello kids, let's learn sound of vowel A. So let's start. This is vowel A. कितने vowels होते हैं? कौन कौन से बता सकते हो आप? A, I, E, O, U. चलो अब इनके बारे में आज हम सीखेंगे. This is A vowel. Sam has jam. तो इसमें ए वोवल है. BAT बैट. बैट में कौन सा वोवल है? ए. CAT कैट. कैट में वोवल कौन सा है? ए. यस, दिस इज ए वोवल. ओके किड्स, चलिए नेक्स्ट देखेंगे. दिस इज साउंड ऑफ वोवल यू. ये कौन सा वोवल है? यू. ये क्या है किड्स? सन. एंड नेक्स्ट इज गन. सन, SUN सन. सन में कौन सा वोवल है? यू. GUN गन. गन में कौन सा वोवल है? यू वोवल. दिस इज साउंड ऑफ वोवल यू. Next is vowel E. This is sound of vowel E. ये क्या है? Hen. And next is pen. HEN hen. Hen में कौन सा vowel है? E. PEN pen. Pen में कौन सा vowel है? E. Yes, this is E vowel. Next is sound of vowel O. This is box and fox. तो इसमें vowel कौन सा है? O. Yes, BOX box. FOX fox. कौन सा vowel है? O. Okay kids, this is O vowel. And next is sound of vowel I. कौन सा vowel है ये? I. This is bin, dustbin. And this is tin. इसमें कौन सा vowel है? I. BIN. TIN. इसमें वोवल कौन सा है? आई. यस, दिस इज आई वोवल. तो कितने वोवल हुए? आई, ओ, एंड नेक्स्ट इज यू वोवल. ए को हम यहां लगाएंगे. ओके किड्स. एंड ई वोवल. AIOUE. Okay kids, thanks for watching.